एक ऐसा समय है कि जिस समय अगर आप प्रार्थना करते हो, विनती करते हो, वह विनती, वह प्रार्थना आपके इष्ट देव तक पहुंच जाती है। आप जिस देवी देवता को मानते हो, उस देवी देवता तक आपकी मनोकामना, आपकी प्रार्थना उन तक पहुंच जाती है और आपकी मनोकामना 100% मनोकामना पूर्ण होती है। जब आप पूजा पाठ करते रहते तो एक समय ऐसा आता है कि आपकी जो मनोकामना है, आपकी जो प्रार्थना है, वो ईश्वर, यानी कि आप पूजा पाठ करते रहते हैं तो आपकी जो इच्छा है, मनोकामना है, वह आपके इष्ट देव तक पहुंच जाती है, या आप जिसे देवी देवता को मानते हो उन तक आपकी जो मनोकामना है, उन तक आपकी मनोकामना आपकी पहुंच जाती है। जिस प्रकार से हर दिन कोई एक शुभ मुहूर्त होता है, उसी प्रकार से आपको आपके इष्ट देवता की कृपा प्राप्त होती है। आपके जो जिसको मानते हो उनकी कृपा आपके ऊपर बनी रहती है। जैसे कि आप अगर ब्रह्म मुहूर्त में उठकर आप नियमित पूजा पाठ करते हो, माला मंत्र जाप करते हो, तो इसका लाभ अवश्य आपको मिलता है और कुछ ही दिनों के बाद आपके इष्ट देव तक आपकी मनोकामना, आपकी इच्छा उन तक पहुंच जाती है। कई बार ऐसा होता है कि आप डेली पूजा पाठ कर रहे हैं और कई बार ऐसा होता है कि आपके पूजा पाठ करने में मन नहीं लगता। कई बार आप ऐसा कर लेते हैं कि बेमंजिल आप दीपक, माला मंत्र जाप करते रहते हैं, पर एक ना एक दिन ऐसा दिन जरूर आया होगा कि जब आप पूजा पाठ करने के लिए आपके इष्ट देव के सामने, आपका जो भगवान का जो स्थान है, उनके स्थान के सामने आप आसन लगाकर जब विराजते हैं तो आपका मन है वो भाव विभोर हो जाता है। यानी कि जो आपका मन है, आपकी जो आंखें हैं, वो इतनी भावुक हो जाती है आपके इष्ट देव के दर्शन करने से कि आपके आंखों से आंसू आने लगते हैं, उबासी आने लगती है और उस टाइम आपके जितने भी मन में विचार आते हैं वो सभी शून्य हो जाते हैं। तो उस समय आप शून्य को प्राप्त हो जाते हो जब आप पूरी श्रद्धा भाव से आप अगर इष्ट देव की और अपने भगवान की पूरी एकाग्रता से आप अपने इष्ट देव के ऊपर ध्यान देते हो, उनकी पूजा पाठ करते हो, माला मंत्र जाप करते हो। जो कि उस समय आप पूजा पाठ करने के लिए जब बैठते हो, जब माला मंत्र जाप करते हो, तो आसपास की जो भी चीजें हैं आप पूरे संसार से विलग हो जाते हो। जितने भी सामान है आपके आसपास, उस सामान से विलग हो जाते हो, इस धरती से आप विलग हो जाते हो। आप जाते हो शिवलोक को प्राप्त होते हो, या आपकी जो भी इष्ट देव है उनके लोक में आप प्राप्त हो जाते हो, उनके स्थान में आप जाते हो। आप नियमित जाप करते हो और प्रभु भक्ति में रहते हो, आपके इष्ट देव के प्रति श्रद्धा भाव रहता है, तो आपकी मनोकामनाएं तो सिद्ध होती ही होती है। पर आप जिस देवी देवता को मानते हैं उनके लोक को आप प्राप्त हो जाते हो। आपका पूरा ध्यान आपके इष्ट देव के प्रति होता है, आपके जो आप मानते हो उनके तरफ होता है। आप इतने भावुक हो जाते हो कि आपके आंखों से आंसू आने लगते हैं और इसके साथ ही आपको उबासी भी आने लगती है। तो वह जो समय होता है वो सबसे अच्छा और पवित्र समय होता है। इस बात का अवश्य ध्यान रखें। जब आप इष्ट देव की पूजा अर्चना करते हो, उनके भाव में रहते हो, तो इस बात का अवश्य ध्यान रखें कि यह जो आप करते हो पूजा पाठ, तो वह समय बहुत समय पवित्र होता है। भागवत गीता में कहा गया है कि अगर आपके अंतर आत्मा से अगर कोई बात निकलती है, आपका कोई मनोकामना निकलती है, तो वह सत्य हो जाती है। ईश्वर के प्रति, आपके इष्ट देव के प्रति अगर आपका प्रेम जगता है, तो इस बात का ध्यान अवश्य रखना कि आपकी जो भी इच्छाएं हैं वो पूर्ण हो जाती है। सभी लोग पूजा करते हैं, हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं, सभी बहुत सारे दुर्गा सप्तशती का बहुत सारे लोग पूजा पाठ करते हैं, पर एक समय ऐसा जरूर आता है आपकी आत्मा का और प्रभु के आत्मा का मिलन हो जाता है। यानी कि आपकी जो ऊर्जा है वो ईश्वर की ऊर्जा से आपकी जो तार है वो जुड़ जाती है। कई बार आपने देखा होगा कि कई लोगों के जीवन में अचानक घटनाएं उत्पन्न होती है कि कोई रंग से राजा बन गया, कोई राजा से रंक बन गया, या किसी का पूरा जीवन बदल गया। जब वह पूजा पाठ करते हैं तो कुछ ऐसी घटनाएं उत्पन्न होती है कि कुछ कार्य उनके जीवन में ऐसे घटित हुए, घटनाएं घटित हुए कि उनका जीवन ही पूरा बदल गया।
कई लोगों को ये भी पता नहीं होता है कि ईश्वर ने उनको क्या दिया। गीता में कहा गया है कि जब भी आप ईश्वर से मांगो, सुख समृद्धि मांगो, शांति मांगो। कई लोग अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए मांगते हैं कि गाड़ी चाहिए, बंगला चाहिए, पैसा चाहिए, धन संपदा चाहिए, नौकरी चाहिए। तो हो सकता है कि भगवान आपको बड़ी चीज देने की इच्छा रखता होगा, कि हो सकता है कि भगवान आपको बड़ी, उससे भी बड़ी चीज देने वाले होंगे। आपकी कार की इच्छा हो सकती है, तो हो सकता है कि भगवान आपको जहाज दे दे। आपको नौकरी चाहिए 20,000 की, तो हो सकता है कि भगवान आपको 1 लाख की नौकरी दे दे। सुख संपत्ति में और बरकत में ये सब सारी चीजें आ जाती है। आपका सांसारिक जीवन भी आ जाता है, गृहस्थ जीवन भी आ जाता है, और सूक्ष्म जीवन भी आ जाता है, और आध्यात्मिक जीवन भी आ जाता है। यह सभी चीजें सुख समृद्धि और शांति में आ जाती है। तो इसलिए आप जब भी ईश्वर से मांगे तो उनके सामने इन्हीं चीजों की मांग करें, तो वो जो समय होता है वो आपके जीवन में आता है। उस समय पर आप जो भी मांग लो वो पूर्ण होता ही होता है। ऐसा नहीं है कि डेली होगा। जो कल का समय था वो आज भी आप लाने की कोशिश करते हो। कई बार आप क्या करते हैं कि कल का जो समय था वो आज लाने की भी कोशिश करते हो आप, पर वो समय जो होता है, जब आपके साथ ये घटनाएं घटित होती है तो वो ईश्वरीय कृपा के कारण ही होती है, ना कि आप खुद कुछ कर सकते हैं। कुछ भी आप खुद कुछ नहीं कर सकते, ईश्वर चाहे तो ही हो सकता है। वह जो स्थिति होती है जब आप एकांत में, ऐसा लगता है कि आप पूरे संसार से विलग हो चुके हो, ऐसा लगता है कि जब ईश्वर की इच्छा से ही है, और आपकी इच्छा से कुछ भी नहीं होने वाला, ये ईश्वर की इच्छा से ही होगा। और होता है कि जब भी आपको ऐसा लगे कि आपकी आंखों से आंसू आने लगे या उबासियां आने लगी, तो समझ लेना आपके ईश्वर के प्रति प्रेम है और उनसे आपका जुड़ाव हो रहा है। जब भी आप आपके देवी देवताओं को देखते हो तो आपको रोने का मन आता है, रोने लगते हो, मतलब कि आपको ऐसा लगेगा कि आप रो रहे हो तो मन हल्का हो रहा है। उस समय आप ये गलती मत करना कि आप कुछ ना मांगो। तो उस समय आपको और आपके परिवार के लिए आपको सुख समृद्धि ही आपको मांगनी है ईश्वर से। जो आपकी समस्या है, जिस समस्या से आप डेली जूझते हो, तो उस समस्या का आप निवारण मांगे। अगर संतान आपको नहीं हो रही है तो आप आपके इष्ट देव से भी प्रार्थना कर सकते हैं। जिस टाइम आपके ये मन में भाव जगे, भगवान के प्रति प्रेम हो, आपके इष्ट देव के प्रति प्रेम हो, आपको यही मन में धारणा रखनी है। जब आपको ये अवश्य कहना है कि अगर संतान प्राप्ति नहीं हो रही है तो उसका भी आप वर मांग सकते हैं। अगर आपके परिवार में पुत्र प्राप्ति की समस्याएं हैं, भगवान के सामने प्रेम से, दिल से, अंतरात्मा से आपको उनका आह्वान करना है और उनका वरदान आपको प्राप्त करना है। कि हो सके तो आप दूसरों के लिए मांगे, भगवान आपके लिए जरूर देंगे। इस बात का अवश्य ध्यान रखें, जो व्यक्ति, जो साधक, जो भक्त दूसरों के लिए, दूसरों के बारे में सोचता है, उसके लिए भगवान ही सोचते हैं। इस बात का अवश्य ध्यान रखें। आपके द्वारा लोगों का जन कल्याण हो, यही आपको ईश्वर से, आपके इष्ट देव से मांगना है। आप जिसे मानते हो उसे मांगना है, भगवान आपकी इच्छा जरूर पूरी करेंगे। तो ऐसे समय का आपको फायदा जरूर उठाना चाहिए। वैसे तो ये समय जो है वो कभी कभी आता है। यह जो समय है जब आप पूर्ण रूप से आपके इष्ट देव, किसी भी देवी देवता के प्रेम में आप पूरी तरीके से डूब जाते हो, तो यह समय आता है कि जिस समय आप कुछ भी मांग सकते हो। जन कल्याण के लिए मांगे, भगवान आपकी इच्छा अवश्य पूरी करेंगे। जो भी मांगना है आपको वो दिल से, आपके अंतरात्मा से, अंदर से आना चाहिए ऊपर। आपको पूरी श्रद्धा भाव से, पूर्ण अंदर से आपको वाणी निकालनी है भगवान के प्रति। आपका प्रेम इंपॉर्टेंट है, प्रेम होना चाहिए। जब प्रेम हो जाए तो नैया पार हो जाएगी आपकी, ताकि वह इष्ट देव, जिस देवी देवता को आप मानते हो, भगवान को मानते हो, तो उस देवी देवता, इष्ट देव की या भगवान की कृपा आपके ऊपर खुली बरसेगी। चाहे आपको दर्शन की अभिलाषा हो, चाहे आपकी कोई भी मनोकामनाएं हो, तो उनके सामने आपकी मनोकामनाएं जो आप चाहते हैं वो उनके सामने अवश्य रखें। और आप सभी को यह जानकारी पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके पास वाली घंटी को भी दबाएं, ताकि आपको हर रोज नई वीडियो मिल सके। चलिए ठीक है, जय माता दी, जय महाकाल, जय गुरुदेव।